देखो ये इधर आओ, ये पीने का पानी यूज़ करने हैं कभी भी नॉर्मल बिस्लरी। आपका नॉर्मल पानी मत डालना बिल्कुल, इसमें हार्ड वाटर वगैरह कुछ नहीं डालना, नहीं तो क्या होगा इसमें हार्ड स्केल फॉर्मेशन होएगा, सफ़ेद सफ़ेद होता है ना, तो सफ़ेद होने में बॉयलर जैम हो जाता है। जितना कोशिश करो उतना मिनरल वाटर यूज, 20 लीटर कैन आता ना वो ला के लगाना। ठीक है, ये ऑलवेज ध्यान रखना है, ये पानी का इतना लेवल हो गया कि दूसरा चेंज कर देने का, एयर लेने देने का नहीं। इतना हुआ दूसरे में डाल दो और वो पानी वापस उसमें भर दो, वेस्ट मत करो और इसको बंद रखो जरा, ये कभी भी इसमें कचरा नहीं जाना करके ऐसे एयर करो। पाइप किधर बेंड नहीं होना चाहिए, ध्यान रखना खाली बस। ये जो पाइप डाला आपने दबा दिया, ये कर दिया, ये एक ड्रेन में जान देना चाहिए। जो आप धोते ना यहाँ पे कुछ भी, वो एक ड्रेन में चला जाएगा या ऐसे बॉटल में लगा दो, ठीक है। उसके बाद आपका पानी भर दिया, ड्रेन लगा दिया, उसके बाद 2 स्विच है यहाँ देखो नीचे देखो, हाँ एक पहला और दूसरा है। तो पहला वाला जो है ना कंट्रोल ऑन करने के लिए, ये कंट्रोल पहला वाला जब आएंगे तो पहला वाला ऑन करने का और 2 मिनट रुकने का, 2-3 लोग। पानी अगर खाली रहेगा तो पंप करेगा ऊपर, पानी भर देगा, उससे आइडल हो जाएगा, आवाज़ नहीं आएगी। फिर आप सेकंड बटन चालू करना है। सेकंड बटन हीटर का, हीट ही बॉयल गर्म करता है। तो पहला वाला कंट्रोल का, सेकंड वाला हीटर का, दोनों ऑन रखना है जब भी मशीन चालू होगी। पहले फर्स्ट वाला पहले चालू कर दो, उसके 2 मिनट का 3 मिनट का सेकंड वाला चालू कर दो, दैट सिंपल इट इज, ठीक है ना। वो गर्म पानी के लिए। उसके बाद आ जाएगी, बटन दिखा देता हूँ आपको। 1 2 3 4 बटन है, ठीक है ना, और एक 5वां कंट्रोल है। ये जो है ना स्मॉल शॉट के लिए, छोटा सा 30 ml आता है इसमें से। ये डबल शॉट है सिंगल के लिए, छोटा सा स्मॉल शॉट, हाँ छोटे से दिख रहा है आपको, 2 है। तो ये सिंगल वाला आएगा और ये 30 ml के 2 आएंगे जब डबल लगाएंगे आप। और ये जो है बड़ा वाला बिग लार्ज 60 ml के लिए आएगा, और ये डबल 60 ml। तो शेफ़ को मालूम है, जो यूज़ करेगा ना उसको सब मालूम है सिस्टम। ये आपका स्टीम करने के लिए, जैसे दूध गर्म करते हैं ना लोग फेस निकाल के, और ये आपका हॉट वाटर लेने के लिए, जैसे कभी ब्लैक टी देता है, लेमन टी देता है, उसके लिए 130 डिग्री होता है। ब्लैक टी, लेमन टी, कुछ भी दे सकते, जो भी दोनों में से कुछ भी देना, ठीक है ना। ये हो गया। अब ये 2 हैंडल्स दिए साथ में, ये सिंगल शॉट के लिए सिंगल वाला, ये डबल शॉट के लिए डबल वाला, ठीक है ना। ये ब्रश दिया है क्लीन करने के लिए, जब आपका एक शाम को या 2 दिन में 3 दिन जैसा कंजम्पशन है उसके ऊपर है, तो आपको ये पहले ही क्लीन करना है यहाँ से, ये साफ़ हो जाएगा ऐसे पूरा। जैसे कॉफ़ी जमता है वो पूरा साफ़ कर देना यहाँ से। उसके बाद एक टैबलेट क्लीनिंग आता है इसके लिए, ये जो मशीन दी है ना उससे आप पूछेंगे ना क्लीन टैबलेट, तो क्लीन टैबलेट मंगाना है। वो कैसे करना क्लीन टैबलेट, तो ये बड़ा वाला लेना है, ठीक है ना। ये वाला, ये इसमें ये ब्लैक कलर का एक दिया हुआ वॉशर आपको, ये रखना है इसमें। एक क्लीन टैबलेट रखना है इसमें। क्लीन टैबलेट आता है ना, वो एक रखना है और इसको लॉक कर देना है। और उसके बाद आप एक बार बटन दबाना है, 30 ml वाला, 3-4 कोई से दबाओ, कोई भी, ओके कोई बटन दबाओ। ये देखो आवाज़ आया करके, वैसे क्लीन करता था। और एक और बार दबाओ, जैसे 1 2 3 4 5 बार दबाना है और उसको बंद करना है। पीछे से आवाज़ आ रहा है आपको, दबाया आपने 1 2 3 10 तक गिनने का। पीछे से पानी आता है, रिवर्स करके पूरा साफ कर लेता है। ये पूरा निकालो, एक 5 बार करना है, 5 टाइम्स पानी निकालो। जब घुल जाता है जब तक टैबलेट, बस इसको एक बार फ्लश कर लो थोड़ा सा, आपका इंटरनल क्लीन हो गया। ओके, टोटल इंटरनल क्लीन, पूरा इंटरनल क्लीन। आपका कंजम्पशन कितना है उसके ऊपर आपको करना है। एक दिन में कोई 1 दिन में 1 बार करता है, कोई 10 दिन में 1 बार करता है, जो भी है। और ये जो है मिल्क क्लीनिंग के लिए है, जैसे आप कैसे क्लीन करना, मिल्क में आपने फ्रॉथिंग किया, ठीक है, उसके बाद आपने गीला वेट कपड़े से उसको पोंछ लिया, उसके बाद इसको फ्लश किया ऐसा और ये रख दिया। ये हर टाइम पे यूज़ में लेना चाहिए। होल जो है ना जैम नहीं होते, दूध में डालते हैं ना आप, ये तो दूध में डालने से जैम हो जाता है ये। तो आपने दूध का हो गया फ्रॉथिंग करने का, इसको गीले कपड़े से पोंछ लिया, एक कपड़ा रखो गीला जो भी, अंदर डालो, फ्लश करो, क्लीन हो गया। तो आपका डर्ट जमा नहीं होगा उसके अंदर, मिल्क होगा, क्लीन रहेगा। ये भी आपको मालूम है, हो गया, दैट्स इट। और ये आपका सिंगल शॉट पे, इसको लॉक करना है ठीक से, ये जो दोनों काम जाना चाहिए अंदर, ये लॉक करना है। और आप जब सिंगल शॉट करेंगे तो उसमें सिंगल शॉट आएगा, तो जितना ml आना है उतना आके बंद हो जाएगा वो।
हो गया बंद। अभी 60 ml जाएगा तो मैं 60 ml पे जाएगा ये। पानी इसमें जमा हो रहा है पूरा। ओके दैट्स क्लीन कर रखो मशीन को अच्छा जरा। और जो भी गर्म आपके कप्स रखना है सिरामिक कप से जो ऊपर रखेंगे तो गर्म, जब हाथ लगाओ गर्म रहेगा। तो आप जब कॉफ़ी निकालते हैं टेम्परेचर लॉस नहीं होता। कप Okay. अगर ठंडी हो जाती है ना Yes, loss right, होता है। right, right. इस पे रखेंगे Yes, right. तो एक एडवांटेज रहता है। ये घुमाना नहीं है आपको, बहुत इंपॉर्टेंट क्लीन के लिए। और ये ब्रश, ओके दैट्स इट। आपको कोई क्वेश्चन तो पूछिए आप मुझसे।